Charu Chandragadi, can I speak something? Sure. No, you have no chance. I will always tell you Harikatha. You telling a little bit. Sabitri also telling a little bit. And Bakula also telling. Bakula Didi ki. Yeah. Bakula Maharani ki. I can speak something. Bola bola. Basantu. Hala Chanka. Bohindu, Bohindu. I can speak. And the business is going everywhere. Charu Chandragadi is not famous. Bola bola. This is the Brinda Devi place, you know. Hey, bachcho, baith jao. Kata suno. Baith jao. Baith jao. Baith jao. Dur jao. Haan, bolo, bolo. So this place, you know. मैं तो यही सोचा हाँ इधर कुछ नहीं मारा यही तो चक्कर है यही तो चक्कर है आसन मार बस सुनो चार चंद्र का दिल का सपना है बोलो हाँ बोलो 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 So this place is known as Sanket, and Sanket means signal. So this is a place where Vrinda Devi or Veera would arrange meetings between Radha and Krishna. So also Radha and Krishna would sleep in the early morning. The Nishanta Leela would take place, and at that time Radha and Krishna, within each other's embrace, they don't want to separate. They're fearing separation. This is like the even the very thought of this separation is like devastating. So Vrinda Devi, so many, they try to arrange that Radha and Krishna wake up quickly, otherwise big problem, big trouble. If Krishna's late, Srimati Radhika's late, then Jatila, everyone will know. And so much, so many problems coming. So, first of all, raging parrots, yes? Parrots coming and singing and trying so many ways to wake Radha and Krishna, to try to get them motivated to leave. But Srimati Radhika is cursing these parrots. She cannot bear the thought. So then so many ways trying the cuckoo, and finally Kekati, the monkey, is sending, and she's telling, oh, was it Chatila, like the sun is rising, but she's hearing this name, Chatila. Then she's getting so afraid. Then this finally some movement, Radha and Krishna loosening from each other's embrace, and gradually getting ready. But this time is very special time for Manjari Seva, because Manjaris are so much Seva at this time. They're getting Srimati Radhika ready, decoration, putting cloth, everything nicely. So also this place signals, so there's so many different, because
Radha and Krishna cannot openly, or gopis cannot openly tell each other, oh yes, we will meet here, we will meet this place, that place. Everything has to be in a very secret, covered way. So Krishna may indicate, like touch hair, meaning, oh, we will meet in Okay, Savitri, can you speak something? Tell. So usually they stand on the roof, and they, when they see each other, and at that end they give signals to each other. So in this way, this place sometimes is a place of meeting. Of their first of all, their Nishanta Lila, what she said, but other Rasa Lila also took place here. And in the Rasa Lila, there is so many games. You know, they're playing dice, they're playing both pastimes, all these things. We don't see these things because it is, we're looking and we're seeing that it is dry land. But in original, in reality, this place is very beautiful, full of pounds, you know, jewels, because Ivira Devi, an expansion of Vrinda Devi, has made all these arrangements for Radha Krishna and the gopis to play. So for that reason, if you go some further there, there is a temple of Vira Devi. So she means she has a move which is very, very sharp, more sharper than Vrinda's. Because Vrinda is in charge of making all the decorations, but she can go inside the Nikunjas and make the decorations for the intimate pastimes of Radha Krishna. So in this place, Radha Krishna, the gopis are playing, and also the intimate pastimes are being played here. बोले संकेत बन की हाँ देखो ये जो स्थान है ये कहते ये राधा कृष्ण का मिलन का सर्वप्रथम स्थान है. राधा कृष्ण सर्वप्रथम उन्होंने यहीं पर मिले. ओके उनको ट्रांसलेट तो प्रभु जी इधर आ जाओ. इधर आ इनको ट्रांसलेशन कर दो. दीदी इनको बात करो. ट्रांसलेशन कर मैं क्या बोलती हूँ. इधर आ जाओ. हाँ कहती ये बैठे जल्दी जल्दी. हाँ बोलिए. ये लड़की बोल ट्रांसलेशन करेगी. तीन लैंग्वेज में होगी. अरे ये समझेगी तुमको ट्रांसलेशन करेगी यही. इसको पास में बैठो. उनके पास में बैठो. हाँ. मुझे लगा जोर से क्योंकि उनको भी चाहिए ना इंग्लिश वाला. पंडित कहते ये जो स्थान है कहते ये संकेत स्थान है. कहते संकेत जो संकेत है कहते एक स्थान संकेत नहीं है. संकेत बहुत सारी जगह संकेत है. संकेत मतलब क्या होता है. जहाँ पर राधा कृष्ण आपस में इशारा करके आज हम कहाँ पर मिलेंगे और आज हमारी कहाँ पर मिलन होगी है. इसलिए केवल कृष्णा एक जगह पर संकेत नहीं. बहुत सारे ब्रज में अलग अलग जगह पर जाओगे ना अलग अलग जगह पर राधा कृष्ण तो ना अलग अलग रूप में मिले हैं. इसलिए ये संकेत कहते ये जो स्थान है कहते राधा कृष्ण का सर्वप्रथम जो मिलन है यहीं पर उनका सर्वप्रथम मिलन हुई है. यहीं पर मिलन होने का नाते बोले मिलन हुई कैसे. तब हमारे गोस्वामी लोग कहते हैं कृष्ण जब कालियों को सर पर नृत्य किया किसलिए कृष्ण कालियों को सर पर नाचे कारण किया. अभी उनको रासलीला करना है. हे बच्चे बात मत करो. अभी कृष्ण को रासलीला करना है. इसलिए रासलीला करने से पहले उन्होंने दो बहादुर दिखाया. गोपियों को दो बहादुर दिखा करके इनके मन को कृष्ण आकर्षण करने के लिए चाहा. एक बहादुर दिखाया तो उन्होंने कालियों को सर के ऊपर नाचे. बोले तुम लोग बड़े बड़े नृत्यकार देखे होंगे हैं. कोई गिलासिया के ऊपर नाचता है, कोई रस्सी के ऊपर में, कोई सर के ऊपर दिया जला करके, कोई सर के ऊपर में कलसी लगा कर कोई नाचते हुए देखे होंगे. लेकिन कभी देखा सांप के सर के ऊपर कोई नाचते हुए किसको थोड़ी देखा है.
इसलिए जितने सारे नाचने वालों में मैं सर्वश्रेष्ठ नृत्यकार हूँ, इसलिए कालिया की 100 स्वर को ऊपर में हर सर को बचाते हुए एक सर से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे। कृष्ण जब नृत्य किया ना, नृत्य करते समय कृष्ण क्या सोच रहे थे, ये ब्रज गोपियों को मैं ऐसे बहादुर दिखाऊं ना जैसे वो अपने आप मेरे ऊपर आकृष्ट हो जाए, आकृष्ट हो जाएगा तो रास लीला करूंगा। लेकिन उस समय जब नृत्य कर रहे थे उस समय राधा रानी भी वहां पर आई थी, लेकिन राधा रानी तो बड़ी सुंदरी है, इसलिए बोले देवी कृष्ण मई प्रता राधिका परा देवता। उनका एक नाम देवी, देवी मतलब क्या है, देवी मतलब दिदीप्तमान, बड़े सुंदरता है, इसलिए देवी मतलब होता है कि बड़ी सुंदर है। कितना सुंदर है राधा रानी, कितना सुंदर है, कर जगत में जगत में जितने स्त्रियां इसी जगत में इनकी जितने सुंदरता है वो सारे सुंदरता तो एकत्रित कर लो, एकत्रित करने पर ना कहते स्वर्ग में जो रंभा उर्वशी मेनका होती है ना, एक स्त्री को साथ में इनकी सुंदरता बराबर होती है। ऐसे कभी स्वर्ग का स्त्री कभी बूढ़ी नहीं होती, ये कभी बूढ़ी नहीं होती है, गर्म का समय में शरीर में ठंडी, ठंडी में गर्मी रहता है, इसलिए कभी बूढ़ी कभी होती नहीं। कहते स्वर्ग में जितने गंधर्व अप्सरिया, कहते इनके रूप को मिलाओ जितने सुंदरी, कहते किसको साथ में उदाहरण दोगे, बोले एक लक्ष्मी को साथ में, एक लक्ष्मी, लक्ष्मी कितने सुंदरी होगी, ये कहते जितने लक्ष्मी, एक लक्ष्मी नहीं लक्ष्मी सहस्र हजार हजार लक्ष्मी, कहते इनकी सुंदरता को एकत्रित कर लो ना, कहते एक गोपी को साथ में, इसलिए कृष्ण इनको कहते हैं सुमध्यमा। सुमध्यमा मतलब क्या है, मध्यमा मतलब कमर, कमर जिनकी बड़ी पतली कमर है, जिनकी कमर बड़ी पतली कमर कमर हो उनको सुमध्यमा, कृष्ण उनको स्वागत करते है। ये जितने गोपियां है ना, ये जितने सारे गोपियां, कितना गोपी सुंदरी है, सारे लक्ष्मी की मिलकर एक गोपी, लेकिन ये जितने सब गोपियां इनकी सुंदरता को एकत्रित कर लो ना, कहते राधा रानी की चरण की नख की छटा में इनकी सारी सुंदरता राधा रानी की चरण की नखा में छटा में समझ जाएगी। इसलिए रघुनाथ दास गोस्वामी कहते हैं लक्ष्मी जदंग्री चरण कमलस्य नखांचलस्य, है राधा रानी की चरण की नख की छटा को सामने सारे लक्ष्मी की सुंदरता, वही इतने राधा रानी सुंदरी है। बोले श्रीमती राधा रानी की जय, जोर से बोलो ब्रोंच, बोले श्रीमती राधा रानी की जय, मतलब राधा रानी इतने सुंदरी, श्री राधा रानी। जब कृष्ण राधा रानी को दर्शन किया ना, वहाँ पर रूप गोस्वामी जो वर्णना करते हैं उनका तिलक को देख कर राधा कृष्ण बेहोश हो जाते हैं, इतने सुंदर राधा रानी के तिलक है। और अगर राधा रानी अगर एक तरह से चित्तवन में एक बार देख लिया ना, चित्तवन नहीं कहते वो तीर है, बस कृष्ण का लगे तो इस पार से उस पार हो जाता है, कृष्ण गिर जाते हैं वहीं पर। और कहते इनकी बात छोड़ दो, राधा रानी के शरीर की अंग की गंध अगर आ जाए ना, बस कहते प्रभु ने कृतार्थ मानी। प्रभुदानंद सरस्वती कहते जस्या कदा भी बसनांचल खेल न धन्याति धन्य पवने न कृतार्थ मानी। जैसे राधा रानी मान की है, राधा रानी मान करके बैठे हुए, राधा रानी मान नहीं टूट रहा है, इतने में कृष्ण क्या कर रहे हैं, राधा कुंड में स्नान कर रही है, क्यों सोचते राधा कुंड नहीं राधा रानी, राधा कुंड में स्नान करके राधा मंत्र को जप करते हैं। इतने में क्या हुआ, हवा बहते हुए आई, जब राधा रानी जिधर से आई उधर हवा बही, राधा रानी हवा बहते हुए आई और वो हवा राधा रानी में लगी और वो राधा रानी की शरीर कट गंध उन्माद में। रूप गोस्वामी कहते हैं राधा रानी की हमारे शरीर से बदबू निकलेगा, अभी ब्यूटी पार्लर में जाओ, ब्यूटी पार्लर में 5,000 रुपया देकर सज देख करके आ जाओ और एक मिनट के गर्मी में आ जाओ, देखना शरीर में हर कनकड़ में बदबू हमारी निकलती है, हमारे शरीर से बदबू निकलती है। लेकिन राधा रानी का शरीर कैसे, बोले गंध उन्माद में, राधा रानी के शरीर से इतने सुंदर कर्पूर अगुर चंदन, इसलिए स्त्री जाति में एक स्त्री जाति पद्मिनी, क्या है पद्मिनी, एक स्त्री जाति में तरह तरह का उसमें स्त्री का दल में एक पद्मिनी होता है, पद्मिनी मतलब कमल, कहते जिनकी शरीर से कमल फूल की खुशबू निकलती, किसकी शरीर से, राधा रानी की, राधा रानी के शरीर से। इसलिए अभी राधा रानी इतने सुंदरी, इतने सुंदरी, अभी कृष्ण जब राधा रानी को देखा है ना, बात देखकर तो कृष्ण पागल हो गए, बोले इतने सुंदरी राधा रानी, इतने सुंदरी। अभी कृष्ण सोच रहे थे राधा रानी को आसन में आकृष्ट करूं, उनको आकर्षण क्या कर
स्वयं वो राधा रानी के रूप देख कर मुग्ध हो गए। मुग्ध हो करके बोले सुबल, बोले मैं ये प्राण अब नहीं रक्षा करूंगा। बोले क्यों? बोले मैं जिस समय कालिया के सर पर नाच रहा था ना, एक बड़ी सुंदरी एक अपूर्व दिव्य नारी को देखा, उसको तो देख करके मेरा मन प्राण चित्त तो बस उसने ले लिया, सब उसने हरण कर लिया। हाँ, इसलिए उससे मेरे को मिलाओ नहीं तो प्राण त्याग दे दू। इतने में इधर राधा रानी कह रही है विशाखा से, बोले विशाखा मैं और प्राण त्याग दे दूंगी। बोले क्यों? बोले मैं हिंदू स्त्री हूँ, नियम है, मैं एक है पतिव्रता नारी। पतिव्रता नारी का धर्म यही है जो एक पति की शरण में अपना मन प्राण चित्त को एक पति के चरण में दे दे। लेकिन मेरा मन तो तीन तीन प्रति चला गया। बोले कैसे? बोले मैंने एक बंसुरी की आवाज सुनी, जब से उसकी बंसुरी की आवाज सुनी ना, मेरा मन प्राण चित्त तो बंसुरी बना नहीं ले लिया। और मैंने सुन एक चित्रा सखी ने चित्रपट में एक बड़ा सुंदर उन्होंने चित्र बनाया, और जब से मैंने वो चित्रपट में रूप को देखा है ना, रूप को, बस वो रूप देख करके मेरा मन प्राण चित्त तो बस वो छवि में चली गई। बोले तीसरी, बोले मैंने एक कृष्ण नाम सुना है, हैं? जब से मैंने एक कृष्ण नाम सुना जिसको रूप गोस्वामी कहते हैं तुंडे तांडविनी तुम्बा बलि लब्धे करना बुधेश किया। कृष्ण नाम इतने मीठा, इतने मधु, कान में प्रवेश करता है मानो रस बरस रहा है, जीवा में उदय हो गया मानो पाग जीवा तांडव नृत्य करना शुरू कर देता है, हैं? और कहते जब कान में प्रवेश करता है रस की धारा बहती है, और कहते करोड़ों करोड़ों कान की नहीं मिल जाए। इसलिए एक कृष्ण नाम सुना तो मेरा मन प्राण भी बस कृष्ण नाम। इतने में विशाखा ने बोले देखो राधे, ये तीन व्यक्ति कोई तीनों नहीं, वो एक ही है, जिनका नाम, उनका रूप, उनका बंसुरी। बोले उनसे मेरे को मिला उन्हें तो प्राण त्याग सकते। अब विशाखा कोशिश कर रहे हैं राधा रानी से मिलाने के लिए, कृष्ण से। सुबल सगा सोच रहा है उसको, मैं हम राधा रानी से कृष्ण कैसे मिलाए। अभी कोई साधारण घर का लड़की लड़का हो ना, कहीं भी मिल ले, लेकिन एक राजा घर की लड़का, एक राजा घर की राजकुमारी, अब इनके लिए मिलेंगे कहाँ? तब उन्होंने देखा ये जो स्थान है, ये नंदगांव और ये बरसाना, इसका बीच का स्थान है। बोले एक काम करते हैं, दोनों को ला करके इसी बीच में ही हम मिलन कराए। इसलिए सुबल सखा ने कृष्ण को इधर से लाए, राधा रानी को विशाखा ने इधर लाए, और यहीं पर इनका सर्वप्रथम मिलन हुई। और ये झूला है ना, झूला झूले राधा दामोदर वृंदावन में, इसलिए कहते इसी झूला में राधा दामोदर इसी झूला में झूले थे, और यहीं पर उनकी सर्वप्रथम मिलन कहते यहीं पर उनकी हुई है। इसलिए इस स्थान का नाम कहते संकेत है। संकेत मतलब होता है इशारा करके जहाँ पर राधा कृष्ण की मिलन हुई। इसलिए कहते जो संकेत में कौन कौन काम करते हैं, कहते कि वृंदा देवी, वृंदा देवी है कि नहीं? इसलिए एक वृंदा और एक वीरा और एक है कृष्ण का बंसुरी, है कृष्ण का बंसुरी, कभी कोई बंसी से उन्हें इशारा करते, इशारा करके कभी बंसी ध्वनि तोता इशारा करते हैं, और कभी कभी अपना तोता कितना प्रिया सुखसी वृषभानुजाया। इसलिए राधा रानी का छह तोता बताया गया है, कितने तोते हैं उनको छह तोते बताए, एक विचक्षण तोता, एक मधुवासी तोता, और एक है शुभा तोता, और एक विचक्षण, ऐसे छह उनकी तोता बताए। कभी उन्होंने तोते के द्वारा भी उनके इशारा करके हम आज कहाँ पर मिलन होंगे, हम वहाँ पर मिलेंगे। इसलिए इस स्थान का नाम संकेत है, और इसी संकेत में राधा कृष्ण का जुड़ो मिलन यहीं पर हुई। और यहीं पर ही जब कृष्ण राधा कृष्ण जब विश्राम करते हैं, हम लोग भजन गाते हैं ना, मंगल श्री गुरु गौर मंगल मुरारी मंगल श्री राधा कृष्ण युगल की। इसलिए यहाँ पर कौन सा लीला होता है? नैश्य, नैश्य मतलब रात, रात की लीला। और यहीं पर निशांत लीला होता है, निश मतलब रात जब समाप्त होता है, जब मंगला आरती का समय भी यहीं पर मंगला आरती का समय है, यहीं पर राधा कृष्ण को युगल मिलन कराते हैं। सुंदर तोता कमल फूल खिला हुआ होता है, सुंदर बेली चमेली अभी भी हो रही है, हैं? अभी भी ये सब लीला हो रही है, लेकिन कोनो कोनो भाग्यवान देखी बार पाए, ऐसे जो भजन सिद्ध परायण सिद्ध संत साधु है,
हाँ अभी भी यहीं पर उनकी लीलाओं को नित्य दर्शन करते, इसलिए इस स्थान का नाम है संकेत। श्री संकेतेश्वरी की, संकेत बहन की, राधा कृष्ण की। और कहते यहाँ पर श्री गोपाल भट्ट गोस्वामी का भजन स्थली, कहते गोपाल भट्ट गोस्वामी कभी कभी तुलसी मंजरी, कभी इनको अनंग मंजरी बताया गया है, इसलिए यहीं पर बैठ करके राधा कृष्ण की लीला को यहीं पर बैठ करके आस्वादन कर रहे हैं, यहाँ पर बैठ कर भजन कर रहे हैं। ठीक है, गौर परमानंदे हरि हरि बोल की। चलो।